आज हमको पाइप फिटिंग कराने जाना था, इसलिए ब्रेकर को फटाफट खोल के बकेट लगाना है। इसमें बकेट लगा के फिर उसके बाद पाइप को फिटिंग कराना है। तो ब्रेकर खोलने के लिए देख सकते हैं आप लोग कितना मेहनत करना पड़ता है। पहले पाइप को खोलो, फिर पिन निकालो, फिर उसके बाद अब ब्रेकर फिट करके हम आ गए थे पाइप फिटिंग कराने। पाइप को देखिए कैसे कटिंग किया जाता है गैस कटर से। उसके बाद पाइप को काटेगा, फिर ग्राइंडर से दोनों तरफ का फेस बनाना पड़ता है। बहुत ही मेहनत का काम है ये सब। जैसे ग्राइंडर के कैसे फेस बना रहा है, उसके बाद फेस बना के अब ये वेल्डिंग चालू है।